पे आपके वहाँ पे गाड़ी खड़ा कर दिया हूँ। तो आपके सामने जहाँ पे उस दिन लगाया था ना, हाँ सुपर गाड़ी, तो मैं आ रहा हूँ, बस अंदर हूँ, ठीक है। हाँ? क्या कह रहे हो भैया? ठीक है, मैं आ रहा हूँ आराम से, थोड़ा गाड़ी यहीं खड़ा है, ध्यान रखना, ठीक है। ठीक 5 मिनट लेट और एक ही सीखने से मतलब है, दे ठीक ना दे ठीक, पब्लिक ही इतनी बेचारा करेंगे। हाँ बोल रहे हैं।